वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप बढ़िया से होंगे। तो दोस्तों आज एक घर पे चक्कर लगाया है। इसका पंखा नहीं चल रहा, तो ये शीट हमने खोली हुई है, तो आपको चेक करवाते हैं। आया कि इस तरह के फॉल्ट भी आ जाते हैं, ठीक है। अब ये शीट खोलने के बाद हमें पता चला जनाब अली कि सबसे पहले हमने डिमर से जो आउटपुट गई होती है वो चेक करनी होती है। ये वाली तार जो गई होती है, ठीक है, ये पंखे की होती है। तो इसको हम किस तरीके से चेक कर सकते हैं आया कि हमारी क्या चीज़ ख़राब है। सबसे पहले आपने क्या करना है, डिमर और बटन का करंट चेक कर लेना है, आया कि ये दोनों चीज़ें ठीक है या नहीं ठीक है, ठीक है। सबसे पहले आपने ये टेप उतार लेनी है बटन बंद करने के बाद और डिमर बंद करने के बाद। ठीक हो गया। टेप उतारने के बाद फिर आपने क्या करना है, ये हो गया, टेप उतार ली इसकी। तो सबसे पहले आपने फिर टेप उतारने के बाद ये करना है कि इसका डिमर बटन ऑन करना है और फिर आपने इसका करंट चेक करना है, आया कि इस पॉइंट पे करंट आ रहा है या नहीं आ रहा। ये चेक करें, करंट इसका आ रहा है, आया कि ये बटन और स्विच जो डिमर है ये हमारा ठीक है। तो जो मसला है हमारा पंखे के ऊपर है। तो पंखे को चेक करने के लिए हमने क्या करना है, इसकी ये जो साइड पे गोली लगी होती है ये बोलते हैं, और फिर चेक कराते हैं कि इसमें जो प्रेशर लगा है या फिर उसकी क्या पोजीशन है। इस तरह के छोटे छोटे मसले आप लोगों से शेयर करने का मतलब ये होता है ताकि आप लोगों को छोटी छोटी चीज़ें ये समझ आती रहें और आप इन छोटी छोटी चीज़ों को देख के अपने मसले मसाइल हल करते रहें, ठीक है। तो अभी ये मैं कॉली इसकी ओपन करता हूँ, फिर मैं चेक करवाता हूँ आया कि इसमें क्या मसला आया हुआ है। तो जी दोस्तों, ये वाला इसका जो पेज है, ये वाला पेज आपने इसका खोलना है, ये वाला, ठीक है। ये पेज ओपन करने के बाद आपने ये वाला जो इसका है कॉपी या कॉली आप कहते हैं, जो भी कहते हैं, इसको आपने ऊपर उठा लेना है जितनी इसमें गुंजाइश है। तो जी दोस्तों, इसका कैपेसिटर चेक करते हैं। ये आपको नज़र आ रहा होगा, इसका कैपेसिटर बिल्कुल फूल गया हुआ है, ठीक है, बिल्कुल फट गया हुआ है। तो ये पंखा हमारा ये कैपेसिटर फूलने की वजह से। जी दोस्तों, इसका ये कैपेसिटर फूला हुआ है, मतलब फट गया हुआ है, बीच में से इसका जो मवाद है सारा बाहर निकल गया हुआ है। तो इसको चेंज करके आपको चेक करवाते हैं तो आया कि ये भी पंखा हमारा चलता है या नहीं चलता। दार आपने निकाल लेनी है और ये भी इसकी आपने निकाल लेनी है। जैसे जैसे आपने वायर निकाली है वैसे वैसे आपने वापस लगाते जाना है, ठीक है। इसका ये ऊपर से हम पीवीसी उतार लेते हैं। ये चेक करें कैपेसिटर का अचानक से क्या हुआ है, ठीक है। अब हम दूसरा ये लगाते हैं, ये वाला, ठीक हो गया। इस तरीके से आपने लगा के इसको अच्छे तरीके से ट्विस्ट कर लेना है। उसके बाद ये स्लीव लगी है, स्लीव लगा दें। टेप है तो टेप लगा दें, जो भी चीज़ आपके पास अवेलेबल है आपने लगा दें, ठीक है। इसको भी आपने दूसरी साइड पे भी लगा के इस तरीके से। लग गया। इसके बाद टेप कर देनी है आपने, और एक पे हम टेप लगा देते हैं, ठीक है। स्लीव तो पहले लगी हुई थी तो वही हम इस पे लगा देते हैं वापस। दूसरे पे हम टेप लगा देते हैं और इसको फुल पैक करने से पहले एक दफ़ा इसकी ट्राई ले लेते हैं, आया कि हमारा पंखा ओके हो गया है या नहीं, ठीक है। इसको चलाते हैं। जी दोस्तों,
ये बिल्कुल नहीं चल रहा था पहले, बिल्कुल स्टॉप था क्योंकि इसका कैपेसिटर बिल्कुल फट गया हुआ था। तो इस तरीके से आप छोटी-छोटी वीडियो देख के अपने मसले मसाइल हल कर सकते हैं। जिन दोस्तों को वीडियो अच्छी लगी है वो लाइक शेयर ज़रूर किया करें और जो दोस्त चैनल पर नए होते हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। इसके साथ बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।